अस्सलाम वालेकुम। फिश फ्राई, नमक, क्या मसाला कौन सा था? ये प्याज, प्याज ज़रूर डालनी है, लहसुन। क्या यार इसकी ये जो इसका क्या नाम है, बड़ी छुरी, टोका जिसे कहते हैं हम, पत्थर के ऊपर पकाता है। आ हा हा, क्या बात, आ हा हा हा। अभी खाना खाया लेकिन भूख लग गई फिर, वो भी मछली की भूख। पकड़ता हूँ अभी मैं भी मछली, खाता हूँ। आ हा हा हा। ये क्या है? कॉफी? चल भी नान